सो आज हम Asus VivoBook 40 इसमें BX500 क्रूशियल की SSD है 1 TB की, उसे इंस्टॉल करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले लैपटॉप को पलट के एक अच्छे सरफेस पे रख दे जहां उसे स्क्रैचेस ना लगे। टॉप के साथ जो स्लीव्स मिलते हैं उसी के ऊपर उसे रखा है। उसके बाद यहाँ पे जो स्क्रूज़ है उस स्क्रूज़ को हमें खोलना है। तो जो लैपटॉप के ये जो स्क्रूज़ दिख रहे हैं इसे हमको खोल लेना है और इसे अच्छी जगह पे रख देना है जहां वो मिस ना हो। सो गाइस, टोटल जो 10 स्क्रूज़ है वो खोलने के बाद और उसकी मार्किंग करने के बाद यहाँ पे जो पीछे का ये हैंज दिख रहा है, इसको ATM कार्ड की मदद से इसके लॉक्स थोड़े ओपन करने हैं। उसके बाद ये रहा हमारा लैपटॉप। सो गाइस, लैपटॉप ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार के इसमें कंपोनेंट्स रहते हैं। यह बैटरी 32 वोल्ट की है, ये रैम है और ये SSD और बाकी ये मदरबोर्ड। Asus VivoBook 14 की तरफ से बॉक्स में जो HDD किट आती है उसे हम लोग ओपन कर लेते हैं। ये रही वो किट। किट के अंदर कुछ कंपोनेंट्स है, उसे भी निकाल लेते हैं। ये रही फॉइल, ये रही SSD की केसिंग और ये रहा SSD का कनेक्टर। Asus VivoBook 14 में डायरेक्ट कनेक्ट नहीं होती SSD, इस वजह से इसमें कनेक्टर दिया हुआ है। साथ ही में जो क्रूशियल BX500 SSD है उसे भी अनबॉक्स कर लेते हैं। ये रही SSD और ये SSD और इसके अंदर कुछ पेपर वर्क है। ये रही SSD, तो ये जो है ये यहाँ लगेगी। तो चलिए अभी इंस्टॉल करते हैं इसे। Asus VivoBook 14 के साथ जो HDD किट मिलती है उसे हमने इस टाइप से HDD किट मिलती है उसे हमने इस टाइप से फिट कर दिया है। ऑल कंपोनेंट्स, इसका जो कनेक्टर है वो यहाँ लगाया है। उसके बाद जो एक प्रकार के एल्युमिनियम फॉइल मिलती है जो हीट को रेजिस्ट करती है उसे भी हमने इसे स्टिक किया है। उसके बाद फिर ये जो उसकी केस मिलती है, केस को भी हमने लगा लिया है। तो चलिए इस HDD को लैपटॉप में इंसर्ट करते हैं। सो हमने इसको इस प्रकार यहाँ पे फिट कर दिया है। उसके बाद HDD किट के साथ ये ऐसे फोम टाइप का मिलता है। HDD किट के साथ ये फोम टाइप का मिलता है, उसे यहाँ पे या यहाँ पे लगा सकते हैं आप। तो मैं इसे यहाँ पे लगा देता हूँ। इस कनेक्टर में कनेक्ट करने के बाद ये ब्लू वाला जो पार्ट है ये ऊपर रहेगा, इस कनेक्टर में कनेक्ट कर देना है। उसके बाद ये जो दो फोम है ये भी इसे यहाँ पे रख देता हूँ ताकि इसे एक अच्छा सपोर्ट मिले। इसे भी मैं स्टिक कर देता हूँ।
सो गाइस एसडीडी हमारी अभी फिट हो चुकी है। चलिए इसका जो कवर है वो लगा लेते हैं। गाइस इसके लैपटॉप के बैक कवर के स्क्रूज लगा लेते हैं। सो गाइस जो ये प्रोसेस है ये कंप्लीट हो चुकी है। अभी इसे ओपन करते हैं। तो चलिए अब लैपटॉप को ऑन कर लेते हैं और चेक करते हैं। तो ये डेस्कटॉप ओपन हुआ है। उसके बाद ये स्टार्ट बटन में राइट क्लिक करके डिस्क मैनेजमेंट में जाना है और डिस्क मैनेजमेंट में जाने के बाद आप देख सकते हो 931.50 GB अनलोकेटेड डिस्क दिखा रहा हुआ है। तो इसे हम लोग क्रिएट न्यू सैंपल में क्लिक करेंगे, नेक्स्ट करेंगे। अगर इससे पार्टीशन बनाने होंगे तो पार्टीशन कर लेते हैं। जैसा मुझे 2 पार्टीशंस बनाने हैं तो मैं एक 50 लाख MB का एक बना लूँगा। उसे दे देते हैं NTFS एंड देन नेक्स्ट एंड फिनिश। सो ये एक पार्टीशन बन गया। उसके बाद बाकी का जो बचा हुआ है उसे भी एक जो बचा हुआ है वो पूरा का पूरा स्पेस में यूज़ करके नेक्स्ट सैंपल क्रिएट करता हूँ। सो क्रिएट नेक्स्ट इसे एक लेटर असाइन कर लेते हैं। तो अभी इसे ई कर लेते हैं। नेक्स्ट देन फिनिश। सो आप देख सकते हो ये 2 पार्टीशन हमारे क्रिएट हो चुके हैं।